उन्हें दसो कितों आयो। अच्छा ते किसी शय दी लोड़ है? केड़ी शय दी? ए तंबू लगे नहीं खड़े ते इनके अलावा केड़ी शय दी लोड़ है? ना अल्लाह खैर करसी तो अकू वापस भेजेसू तो अकू वापस अपने घर बिला के आसा। लेकिन ये दसो कि इत्था के शय दी लोड़ है? कोई दवाई दी? हाँ हर शय पई है। ठीक है। खाना खाना मिलता पे?